तो दोस्तों आज मैं हूँ अपने टेरेस पे, तो माफ़ी चाहूँगा आज नीचे बहुत काफ़ी रश है, तो आज मैं ऊपर आ गया हूँ ब्लॉग बनाने के लिए। तो आज यहीं पे कंटिन्यू करते हैं। हेलो फोक्स, वेलकम टू बिग बुल बॉय चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। और वैसे तो थंबनेल्स में आपको पता चल ही गया होगा कि आज का टाइटल क्या है और हम क्या करने वाले हैं। तो चलते हैं देरी ना करते हुए, टायर को चेंज करते हैं और कुछ बर्नआउट्स भी मारते हैं। तो दोस्तों ये है मेरा नया एक्शन कैम और उसी से ही मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। अगर आपको कुछ डिफरेंस दिखे तो आप ज़रूर बताइएगा कि आपको क्लैरिटी में कुछ डिफरेंस दिखा या फिर नहीं। और एक बात और, अगर चेहरे पे पसीना आए तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि गर्मी बहुत हो रही है और धूप काफ़ी ज़्यादा है और इधर उधर की आवाज़ें भी आपको आ रही होंगी, तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी चाहूँगा। क्योंकि एक्शन कैम में पता नहीं चलता है कि साउंड कैसे रिकॉर्डिंग हो रहा है। अगर मैं उसको प्ले करता हूँ उसके बाद में कंप्यूटर पे, तभी ही पता चलेगा। तो आइए चलते हैं और लगाते हैं बर्नआउट्स और करते हैं टायर चेंज। So my dear friends, the time has come now and the time to change the tire from the old to the new. Thanks Sai for providing this tire to me. This is Road Pilot 4 Michelin और आज का दिन थोड़ा टफ होने वाला है क्योंकि हम इस टायर को चेंज करने वाले हैं और देखते हैं क्या होता है। मैं आपको दिखाता हूँ कि टायर की हालत अभी क्या है और इसके जो पूरे थ्रेड्स हैं वो नज़र आ रहे हैं। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो हम आज रिप्लेस करेंगे और मैं आपको पूरी प्रोसीजर दिखाऊंगा ये रिप्लेस कैसे होता है।
तो मेरे दोस्तों ये एडिटिंग इधर चल रही है और मैं वीडियो को एंडिंग करना भूल ही गया था। तो अगर मेहनत पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं। और चैनल को इस तरह आपकी प्यार की ज़रूरत है, तो एंजॉय करते रहिए। और स्पेशली हायाबुसा लवर्स, मैं आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस बाइक्स रिलेटेड, सुपर बाइक्स रिलेटेड वीडियोस लाते रहूँगा। तो एंजॉय करते रहिए और देखते रहिए बी फुल बॉय। सी यू।